फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जब भी अपने मोबाइल फ़ोन से कॉल करते हैं तो कॉल करते समय आवाज़ जो है नहीं जाती है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है ना, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का जो फाइल का ऐप होता है ना, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर सिस्टम ऐप पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे की साइड आना है। इसमें आपको एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस का, इसके ठीक सामने थ्री डॉट पे टैप करना है। ये पेज आएगा, इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपके कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, अगला काम आपको ये करना है कि मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। ठीक है, आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे आपको टैप करना है। तो आपको यहाँ पे जो है ना डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई यहाँ पे दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक काम ये भी करना है कि आपके मोबाइल फोन में जो माइक्रोफोन होता है नीचे की साइड, उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज नहीं जाती है। ठीक है ना, तो आपको ध्यान रखना है माइक्रोफोन को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो माइक्रोफोन के अंदर के पार्टिकल्स डैमेज हो सकते हैं और फोन का माइक्रोफोन बिल्कुल ही खराब हो सकता है। इसलिए आपको ध्यान रखना है माइक्रोफोन को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो आपको अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन से जो कॉल करते समय आवाज नहीं जा रही है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपकी ये प्रॉब्लम ना सॉल्व हो जाएगी। ठीक है।